बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको होम्योपैथी की मेडिसिन अम्ब्रोशिया के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा। ये एक प्लांट किंगडम की मेडिसिन है और ये समर मेडिसिन है। ये समर में होने वाले जिस्म के मुख्तलिफ हिस्से में कॉम्प्लिकेशन जो है उसमें बहुत ही अहम रेमेडी है। आज मैं आपको बताऊंगा कि होम्योपैथी की मेडिसिन अम्ब्रोशिया को हमें कौन कौन सी डिजीज में इस्तेमाल कर सकते हैं और उसके अलावा जिस्म में कौन कौन से साइन और सिम्टम हमें देखने को मिले तो उसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये तमाम इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो मेरी अब सबसे गुजारिश है कि वीडियो को अंत तक लाजमी देखें। मैं हूं डॉक्टर उमर और आपको अपने चैनल होम्योटेक में खुश आमदीद कहता हूँ। पहले हम देखते हैं कि इसे हम कौन कौन सी डिजीज में इस्तेमाल कर सकते हैं। अम्ब्रोशिया एक समर मेडिसिन है और गर्मियों में हमें सबसे ज़्यादा जो तकलीफ देती है जो डिजीज़ वो एक हाई फीवर होती है। और इसमें जो हाई फीवर होती है इसमें पेशेंट को बहुत ज़्यादा जो छींके हैं और जो नाक से पानी चलता है जिसे हम कोरेजा कहते हैं उसमें भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके साथ साथ इसको जलन होती है और आँखों से जो पानी निकलता है उसमें भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यूवाइटिस में भी इस मेडिसिन को जो है ना वो बहुत अच्छा रोल जो है ना वो देखने में आता है। उसके साथ साथ जो बच्चों को शदीद किस्म का डायरिया जो अक्सर समर में देखने में आता है, जैसे ही बच्चे कुछ चीज़ जो है ना वो खा लेते हैं और उससे जो बदहजमी पेशेंट को जो है वो एक सिम्टम जो है देखने में आता है, उसमें लूज मोशन जो है ना वो शदीद किस्म के होते हैं। उसके साथ जो पेशेंट को जो एक वीकनेस का सिम्टम देखने में आता है, तो उसमें भी ये मेडिसिन जो है ना वो बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। ये तमाम डिजीज़ जो है ना वो कमोबेश एक समर सीजन में जो है ना वो पेशेंट को तंग करती हैं। तो ये समर की बहुत ही अहम मेडिसिन है। मुख्तलिफ अज़ा में इस मेडिसिन के कौन से साइन और सिम्टम जो है ना वो हमें महसूस हों तो इस मेडिसिन को हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये एक हाई फीवर की बहुत ही अहम मेडिसिन है। हाई फीवर एक किस्म का जो है ना एक एलर्जी होती है जिसमें जो पेशेंट होता है उसको आँखों से जो है ना वो पानी का जो है ना वो अखराज होता है। उसके साथ साथ नाक से जो है ना वो पानी का अखराज होता है। उसके साथ साथ जो पेशेंट को शदीद किस्म की जो छींके हैं ना उसमें पेशेंट को बहुत तकलीफ देती हैं। और साथ जो है ना खांसी जो है ना वो पेशेंट को देखने में आती है। कफ जो है ना कफ का सिम्टम जो पेशेंट को देखने में आता है और साथ जो है ना एक बुखार भी पेशेंट को जो है ना वो हो जाता है। तो अगर किसी को समर सीजन में आंखों से पानी चलता है का एहसास हो या नाक से पानी चलता हो, उसके साथ साथ छींकें आती हों या उसके साथ साथ जो पेशेंट को एक ब्रोंकाइटिस का मसला हो, एक कफ का सिम्टम जो है ना वो देखने में आता हो और साथ फीवर हो, तो उसमें ये मेडिसिन जो है ना बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। उसके साथ साथ ये एक्यूट कंजंक्टिवाइटिस में भी मेडिसिन जो है ना बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। उसमें आँखों से जो है ना अपर आईलिड्स होते हैं उसमें जो एक खारिश जो है ना उसका एहसास होता है और पेशेंट को शदीद किस्म की ईचिंग जो है ना वो आँखों में होती है। और उसके साथ साथ जो आँखों से पानी है या नाक से जो करेजा जो है ना पेशेंट को अक्सर का समर सीजन में जो है ना वो चलता है और उसमें ये मेडिसिन बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। उसके बाद अगर हम देखें तो पेट के सिम्टम में जो अक्सर का समर सीजन में बच्चों को जो है ना डायरिया की शिकायत हो जाती है। जैसे ही बच्चा कोई चीज़ खा लेता है ऊपर से जो ठंडा पानी का एहसास होता है तो वो दिखता है, तो साथ ही उनका पेट जो है ना वो ख़राब हो जाता है। तो उसके साथ साथ जो है ना एक शदीद किस्म की वीकनेस जो है ना वो पेशेंट को देखने में आती है। तो अगर किसी को समर सीजन में शदीद किस्म का डायरिया हो तो वो डायरिया जो है ना वो बंद ना होता हो, उसके साथ साथ जो एक वीकनेस है उसमें ये मेडिसिन जो है ना बहुत अच्छा रोल प्ले करती है, क्योंकि ये एक समर मेडिसिन है और गर्मियों में इस तरह के साइन और सिम्टम हमें अक्सर का हर घर में जो है वो देखने को मिलते हैं। तो ये एक समर की बहुत ही अहम रेमेडी है। केसेस में जो है ना बहुत ही अहम रोल प्ले करती है होम्योपैथी की मेडिसिन अम्ब्रोशिया।
ये एक समर रेमेडी है, और इस तरह के साइन और सिम्टम हमें समर के सीज़न में हर घर में जो है ना वो देखने में आते हैं, चाहे वो बच्चा हो या बड़ा हो। उनका जो अक्सर बात जो है छींकों का सिम्टम है या पेट खराब का सिम्टम है, या आँखों में जो इचिंग है, या नाक से जो है ना ब्लीडिंग का एहसास हो, या कोराइजा हो, तो इस तमाम डिजीज़ में जो मेडिसिन बहुत अच्छा रोक करती है। अब हम देखते हैं इस मेडिसिन को कौन कौन सी पोटेंसी में इस्तेमाल करना चाहिए। अगर किसी को इस तरह के साइन और सिम्टम ज़्यादा महसूस हो रहे हैं तो वो इसे 200 पोटेंसी में इस्तेमाल कर सकता है। तो अगर किसी को इस तरह के साइन और सिम्टम कम है तो वो इसे 30 पोटेंसी में इस्तेमाल कर सकता है। बच्चों में ये मेडिसिन जो है ना वो 6 CH पोटेंसी में जो है ना वो इस्तेमाल करना चाहिए। इसके बहुत अच्छे रिजल्ट को देखने में आते हैं। तो बड़ों में ये मेडिसिन जो है ना 200 पोटेंसी में सुबह दोपहर शाम जो है ना वो इस्तेमाल करना चाहिए। बच्चों में ये मेडिसिन जो है ना 6 CH में दिन में एक ड्रॉप जो है ना वो खाली पेट जो है ना वो इस्तेमाल करना चाहिए। तो ये होम्योपैथी की मेडिसिन जो अम्ब्रोशी है, इसे हम हाई फीवर, जिसे ग्रास बुखार भी कहते हैं, उसमें भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके साथ साथ कोरेजा, जैसे नाक से जो है ना वो पानी चलता है और उसमें जलन और इचिंग का एहसास होता है, उस पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके साथ साथ जो एक डस्ट जो एलर्जी है, उसकी वजह से छींकों का एहसास है, साथ जो एक एक्यूट कंजक्टिवाइटिस है, आँखों में शदीद किस्म की इचिंग का एहसास होता है, और पेशेंट जो है ना वो आँखों को बार बार मलता रहता है, उससे आँखों में जो है ना एक लालपन जो है ना वो पेशेंट को देखने में आता है, और एक जलन का सिम्टम ऐसे महसूस होता है कि जैसे आँखों में जो है डस्ट जो है ना वो पड़ी हुई हो। तो अक्सर बार पेशेंट को इस तरह के साइन और सिम्टम जो है ना वो समर सीजन में कमोबेश देखने में आते हैं। उसके साथ साथ अगर किसी को शदीद किस्म का जो है ना डायरिया महसूस हो, साथ जो नाक से ब्लीडिंग का एहसास हो समर सीजन में, उसमें ये मेडिसिन बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। तो मेरी आप सबसे गुजारिश है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। मैं ऐसे ही होम्योपैथी मेडिसिन जो डिजीज़ रिलेटेड वीडियो है वो लाता रहता हूँ। तो अगर किसी की कोई क्वेरी है तो वो नीचे डिस्क्रिप्शन पे जो मेरे नंबर पे उस पर रब्ता कर सकते हैं। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।